topic is complement of fuzzy sets. Let f tilde x denote the collection of fuzzy sets on a given universe of discourse x. Let a tilde belong to f tilde of x. The complement of a tilde is the fuzzy set b tilde with mu b tilde of x is equal to 1 minus mu a tilde of x for all x belong to x. Complement लेने के लिए हम membership value 1 में से subtract करते हैं. We denote b tilde is equal to a tilde bar. अब इसकी example देखते हैं. अगर हमारे पास a tilde is equal to x1 with membership value 0.3, x2 with membership value 0.6, x3 with membership value 1, x4 with membership value 0.6 and x5 with membership value 0.5 है, and b is equal to x1 with membership value 0.4, x2 with membership value 0.4, x3 with membership value 0.7, x4 with membership value 0.8 and x5 with membership value 0.3. दो fuzzy sets हैं, इनका complement क्या होगा? a tilde bar is equal to 1 में से 0.3 minus करें तो 0.7, 1 में से 0.6 minus किया तो 0.4, 1 में से 1 minus किया तो 0, 1 में से 0.6 माइनस किया तो 0.4, 1 में से 0.5 माइनस किया तो 0.5. तो a tilde का कॉम्प्लीमेंट जो है वो बनेगा x1 विद मेंबरशिप वैल्यू 0.7, x2 विद मेंबरशिप वैल्यू 0.4, x3 विद मेंबरशिप वैल्यू 0, x4 विद मेंबरशिप वैल्यू 0.4 एंड x5 विद मेंबरशिप वैल्यू 0.5. सिमिलरली वी सबट्रैक्ट ईच मेंबरशिप वैल्यू ऑफ b tilde फ्रॉम 1 टू गेट b tilde bar, mean complement of b tilde. 1 में से 0.4 माइनस करेंगे तो 0.6, 0.2 माइनस करेंगे तो 0.8, 1 माइनस 0.7 इज इक्वल टू 0.3, 1 माइनस 0.8 इज इक्वल टू 0.2, 1 माइनस 0.3 इज इक्वल टू 0.7. सो b complement इज x1 विद मेंबरशिप वैल्यू 0.6, x2 विद मेंबरशिप वैल्यू 0.8, x3 with membership value 0.3, x4 with membership value 0.2 and x5 with membership value 0.7. ये हमारे पास a tilde का ग्राफ है. ये जो ग्राफ है ये a tilde और a tilde complement दोनों का combined ग्राफ है. यहाँ पे जो dotted blue lines हैं ये a tilde के complement को represent कर रही है. Students, ये हमारे पास a tilde का ग्राफ है और ये a tilde bar का ग्राफ है. यहाँ पे देखें ये वैल्यू जो है ये 0.3 है और ये 0.7 है. यहाँ पे अगर ये 0.6 है, ये 0.4 है, ये 1 है तो ये 0 है, ये 0.6 है तो ये 0.4 है, ये 0.5 है तो ये 0.5 है. यहाँ से आप कंपेयर कर सकते हैं ये जो वैल्यू है ये यहाँ से आई है 0.3 और इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये जो वैल्यू है ये कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू है 0.7. सिमिलरली ये सारी वैल्यूज जो हैं ये 0.6, ये 0.4, ये 1 और ये जो है 0, ये 0.6, ये 0.4, ये 0.5, ये 0.5. स्टूडेंट्स, ये जो ग्राफ है ये हमारे पास b tilde का ग्राफ है और ये जो है ये b tilde bar का ग्राफ. यहाँ पे देखें ये 0.4 जो है वो फर्स्ट एलिमेंट की मेंबरशिप वैल्यू है और ये 0.6 जो है ये b कॉम्प्लीमेंट के मेंबरशिप. इसी तरह x2 की मेंबरशिप वैल्यू 0.2 है और यहाँ पे x2 की मेंबरशिप वैल्यू 0.8 है. यहाँ पे x3 की मेंबरशिप वैल्यू 0.7 है और यहाँ पे x3 की मेंबरशिप वैल्यू 0.3 है. यहाँ पे x4 की मेंबरशिप वैल्यू 0.8 है, यहाँ पे x4 की मेंबरशिप वैल्यू 0.2 है और यहाँ पे x5 की मेंबरशिप वैल्यू 0.3 है और ये x5 की मेंबरशिप वैल्यू 0.7 है. ये आप दोनों ग्राफ को कंपेयर कर सकते हैं. Dear students, question is, let x is equal to 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. Let two fuzzy sets on x are
A tilde is equal to 0 with membership value 0, 1 with membership value 0, 2 with membership value 0.1, 3 with membership value 0.2, 4 with membership value 0.3, 5 with membership value 0.8, 6 with membership value 0.9, 7 with membership value 1, 8 with membership value 1, and 9 with membership value 1. And B tilde is equal to 0 with membership value 1, 1 with membership value 1, 2 with membership value 0.9, 3 with membership value 0.8, 4 with membership value 0.7, 5 with membership value 0.5, 6 with membership value 0.4, 7 with membership value 0.2, 8 with membership value 0.2, and 9 with membership value 0. Determine A tilde union B tilde, A tilde intersection B tilde, A tilde ka complement. Dear students, we know that A tilde union B tilde of X is equal to maximum of A tilde of X B tilde of X, यानी कि membership values का हमने maximum लेना है. तो यहाँ पे A tilde union B tilde is equal to 0 और इन दोनों का maximum 1 है, फिर 1 और इन दोनों का maximum जो है वो 1 है, फिर 2, 2 की membership values का maximum 0.9 है, फिर 3, 3 की membership values का maximum जो है वो 0.8 है, फिर 4 है, 4 में membership values का maximum जो है वो 0.7 है, 5, 5 में membership values का maximum 0.8 है, 6, 6 में दोनों की membership values maximum जो है 0.9 है, फिर 7, 7 में देखें membership value maximum 1 है, 8 में maximum membership value भी 1 है, और 9 में मैक्सिमम मेंबरशिप वैल्यू भी 1 है. तो ये हमारे पास ए यूनियन बी बनेगा. इसी तरह जब हम फाइंड करेंगे ए टिल्डा इंटरसेक्शन बी टिल्डा, तो इसकी डेफिनेशन है मिनिमम मिन ऑफ मेंबरशिप वैल्यूज ऑफ द सेट बी टिल्डा ऑफ एक्स, इन दोनों की मेंबरशिप वैल्यूज का मिनिमम. तो ये हमारे पास होगा 0, और 0 की मिनिमम देखें दोनों में 0 मेंबरशिप वैल्यू मिनिमम है, फिर 1 की मिनिमम वैल्यू 0 है मेंबरशिप की, फिर इसी तरह 2 में मिनिमम वैल्यू 0.1 है, 3 में मिनिमम वैल्यू 0.2 है, 4 में मिनिमम वैल्यू 0.3 है, 5 में मिनिमम वैल्यू मेंबरशिप की 0.5 है, 6 में मिनिमम वैल्यू 0.4 है ये वाली, 7 में मिनिमम वैल्यू 0.2 है, 8 में मिनिमम वैल्यू 0.2 है, और 9 की मिनिमम वैल्यू 0 है. सो इंटरसेक्शन इज दिस. अब हमने फाइंड करना है ए टिल्डा डैश ऑफ एक्स. तो इसकी डेफिनेशन के मुताबिक हम क्या करते हैं, 1 माइनस ए टिल्डा ऑफ एक्स, यानी कि हम मेंबरशिप वैल्यू जो है वो माइनस करते हैं 1 में से. और यहाँ पे ए टिल्डा डैश जो है वो इक्वल टू होगा 0. अब यहाँ पे देखें 0 की मेंबरशिप वैल्यू 0 है, तो 1 माइनस 0 1 है, कॉम्प्लीमेंट में 1 आएगा. 1 की मेंबरशिप वैल्यू भी 0 है, तो ये 1 माइनस 0 1 ही आएगा. 2 की मेंबरशिप वैल्यू 0.1 है, तो 1 माइनस 0.1 इज 0.9. 3 की मेंबरशिप वैल्यू क्या है, 0.2, तो 1 माइनस 0.2 इज 0.8. 4 की मेंबरशिप वैल्यू क्या है, 0.3, 1 माइनस 0.3 इज 0.7. 5 की मेंबरशिप वैल्यू 0.8 है, और 1 माइनस 0.8 इज 0.2. 6 की मेंबरशिप वैल्यू 0.9 है, और 1 माइनस 0.9 इज 0.1. 7 की मेंबरशिप वैल्यू 1 है, 1 माइनस 1 0.
एट की मेंबरशिप वैल्यू जो है वो 1 है, तो 1 माइनस 1 0, एंड 9 की मेंबरशिप वैल्यू 1 है, तो 1 माइनस 1 0। दिस इज द कॉम्प्लीमेंट ऑफ दिस फजी सेट एट इज द। डियर स्टूडेंट्स, डी मॉर्गन लॉ हमने पढ़े हैं। डी मॉर्गन लॉ के दो स्टेटमेंट्स हैं, एक है ए यूनियन बी सारे का कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू होता है ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, एंड सेकंड है ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू ए कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट। अगर हम इसको फजी सेट में लिखना चाहें तो ये बनेगा ए टिल्डा यूनियन बी टिल्डा इसका कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू ए टिल्डा डैश इंटरसेक्शन बी टिल्डा डैश, ये बनेगा। और सेकंड स्टेटमेंट बनेगी ए टिल्डा इंटरसेक्शन बी टिल्डा डैश इज इक्वल टू ए टिल्डा डैश यूनियन बी टिल्डा डैश। आपने इसी एग्जांपल पे इस चीज़ को वेरीफाई करना है। आपने वेरीफाई करना है क्या ये फर्जी सेट में डी मॉर्गन लॉ वेरीफाई होते हैं या नहीं, वैलिड हैं या नहीं। इन्हीं एग्जांपल से आपने करना है। स्टूडेंट्स, फजी सेट थ्योरी में देखेंगे कि ये जो डी मॉर्गन लॉ हैं ये हमारे पास प्रूव होते हैं या नहीं। ये हम एक एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे देखें, ए टिल्डा हमारे पास एक फजी सेट है जिसमें 1 की मेंबरशिप वैल्यू 0.2 है, 3 की मेंबरशिप वैल्यू 0.5 है, 5 की मेंबरशिप वैल्यू 1 है, 7 की मेंबरशिप वैल्यू 0.6 है और 10 की मेंबरशिप वैल्यू 0.4 है। इसी तरह बी टिल्डा एक फजी सेट है, इसमें 1 की मेंबरशिप वैल्यू 0.5 है, 3 की मेंबरशिप वैल्यू 0.2 है, 5 की मेंबरशिप वैल्यू 0.8 है, 7 की मेंबरशिप वैल्यू 0.7 है और 10 की मेंबरशिप वैल्यू 0.3 है। जब हम इसका यूनियन करेंगे तो इसमें हम दोनों फजी सेट्स की मेंबरशिप वैल्यूज़ का मैक्सिमम लेंगे। इन दोनों में मैक्सिमम 0.5 है, इन दोनों का मैक्सिमम 0.5 है, इन दोनों का मैक्सिमम 1 है, इन दोनों का मैक्सिमम 0.7 है, इन दोनों का मैक्सिमम 0.4 है। जब हम इसका कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो 1 में से मेंबरशिप वैल्यू को माइनस करेंगे। यहाँ पे देखें, यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट हमने किया है तो 0.5 को 1 में से माइनस किया तो 0.5 ही आता है, यहाँ पे भी 0.5 ही आएगा। 1 में से 1 माइनस किया 0, 1 में से 0.7 माइनस किया 0.3, 1 में से 0.4 माइनस किया 0.6। अब हम ए का कॉम्प्लीमेंट लेते हैं। ए टिल्डा का कॉम्प्लीमेंट जब हम लेंगे तो 1 में से 0.2 माइनस किया 0.8, 0.5 माइनस किया तो 0.5 ही, 1 माइनस किया तो 0, 1 माइनस 0.6 इज 0.4, 1 माइनस 0.4 इज 0.6। बी टिल्डा का कॉम्प्लीमेंट करेंगे, 1 माइनस 0.5 का 0.5 भी है, 1 माइनस 0.2 इज 0.8, 1 माइनस 0.8 इज 0.2, 1 माइनस 0.7 इज 0.3 एंड 1 माइनस 0.3 इज 0.7। अब हम ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट करते हैं, यानी कि हमने इन दोनों का इंटरसेक्शन लेना है। इंटरसेक्शन में हम क्या करते हैं, मिनिमम वैल्यू लेते हैं। इन दोनों का मिनिमम लेंगे 0.5 है, इन दोनों का मिनिमम लेंगे वो भी 0.5 है, इन दोनों का मिनिमम 0 है, इन दोनों का मिनिमम 0.3 है और इन दोनों का मिनिमम 0.6 है। अब हम देखते हैं कि डी मॉर्गन लॉ हमारे पास क्या होता है कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट बराबर होना चाहिए ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। यहाँ पे आप देखें, ये एलिमेंट इसके बराबर है, ये एलिमेंट इसके बराबर है, ये एलिमेंट इसके बराबर है, ये एलिमेंट इसके बराबर है और ये एलिमेंट इसके बराबर है। तो यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि फजी सेट में डी मॉर्गन लॉ जो है वो होल्ड करता है इस केस में। सो ए टिल्डा यूनियन बी टिल्डा कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू ए टिल्डा कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी टिल्डा कॉम्प्लीमेंट। इसका जो सेकंड पार्ट है ए टिल्डा इंटरसेक्शन बी टिल्डा इसका कॉम्प्लीमेंट विच इज इक्वल टू ए टिल्डा कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी टिल्डा कॉम्प्लीमेंट, ये आपकी असाइनमेंट है, ये आपने सॉल्व करना है इसी एग्जाम्पल का। स्टूडेंट्स,
यूनियन ऑफ फजी सेट्स में हमने देखा कि हम मैक्सिमम वैल्यू ऑफ मेंबरशिप वैल्यूज लेते हैं जिसका सिंबल ये है, इसको आपने माइंड में रखना है। अब हम कंटिन्यूस फजी सेट्स की यूनियन देखेंगे कैसे लेते हैं। ये हमारे पास एक मेंबरशिप फंक्शन है कंटिन्यूस फॉर्म में, यहाँ पे हमारे पास 40 टू 50 वैल्यू 1 है, 50 टू 60 जो है वो 1 माइनस एक्स माइनस 50 बाय 10 फंक्शन की वैल्यू होगी, और 60 टू 100 जो है वो 0 होगी। ग्राफिकली इस फंक्शन को हम इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे देखें ये हमारे पास 1 वैल्यू है फॉर 40 टू 50 एंड ये फंक्शन हमारे पास जो है ये इसकी वैल्यू है फ्रॉम 50 टू 60 और 60 टू 100 जीरो वैल्यू है। ये हमारे पास A1 का ग्राफ है। अब हमारे पास एक और फंक्शन है A2 जो कि मेंबरशिप फंक्शन है फजी सेट का, और यहाँ पे 40 टू 50 जो है वो जीरो है और 50 टू 60 एक्स माइनस 50 बाय 10 है और 60 टू 71 माइनस एक्स माइनस 60 बाय 10 है और 70 टू 100 जो वैल्यू है वो जीरो है। इसका हम ग्राफ देखते हैं, ये देखें ये हमारे पास A2 का ग्राफ है, यहाँ पे हमारे पास 40 टू 50 जीरो वैल्यू है, 50 टू 60 ये वाला फंक्शन है जो के इसके कोरस्पॉन्डिंग है, और 60 टू 70 ये वाला वैल्यू है जो के इस फंक्शन के कोरस्पॉन्डिंग है, और 70 टू 100 जो है वो जीरो है। अब हम इसका यूनियन लेते हैं, यहाँ पे ये देखें यूनियन के लिए हम मैक्सिमम ऑपरेटर यूज करते हैं, यानी कि इन दोनों में से जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो कंसीडर होगी। अब यहाँ पे देखें 40 टू 50 वैल्यू 1 है, यहाँ पे 40 टू 50 वैल्यू 0 है, तो हम मैक्सिमम वैल्यू लेंगे 1। अब इन में इस फंक्शन में देखें 50 टू 60 हमारे पास ये वैल्यू है, यहाँ पे 50 टू 60 ये वैल्यू है, इन दोनों में से जो मैक्सिमम वैल्यू है वो इस फंक्शन की है, तो वो हमने यहाँ पे लिख दी ये 50 टू 55 के लिए, 60 के लिए नहीं है। तो हमने इस पूरे इंटरवल में देखना है, ग्राफिकली जब देखेंगे तो ये आपको क्लैरिफाई होगा कि 55 के लिए ये वैल्यू है और 55 टू 60 ये वैल्यू है जो कि इस फंक्शन की है। अब 60 टू 70 जो है वो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू ये है, और 70 टू 100 जो है वो यहाँ पे जीरो है। अब हम इसको ग्राफिकली देखते हैं कि ये वैल्यूज कैसे यहाँ पे इस तरह आती हैं। यहाँ पे देखें ये हमारे पास A1 का ग्राफ है, ये A2 का ग्राफ है। अब हमने 40 टू 50 देखा, यहाँ पे 40 टू 50 इस पोर्शन के लिए, इस पोर्शन के लिए यहाँ तो हमारे पास जीरो वैल्यू है जो कि A2 की है, यहाँ हमारे पास 1 वैल्यू है जो A1 की है। तो हमने इन दोनों में से मैक्सिमम लेना है, मैक्सिमम हमारे पास 1 है, तो ये हमारे पास इसके लिए 1 आ जाएगा 40 टू 50 इंटरवल के लिए। अब हमने देखा कि इन दोनों में से मैक्सिमम, अब देखें मैक्सिमम वैल्यूज ये हैं, और यहाँ पे ये मैक्सिमम वैल्यू ये है, और यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू ये वाली है। इन दोनों में से मैक्सिमम देखेंगे, अगर हम इस पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग देखें तो यहाँ पे ये वैल्यू है और यहाँ पे ये वैल्यू है, और इन दोनों में मैक्सिमम ये है। अगर हम इस पॉइंट पे देखें तो यहाँ पे एक ये वैल्यू है और एक ये वैल्यू है, इन दोनों में मैक्सिमम कौन सी है, ये वाली। इसी तरह इस पॉइंट पे देखें तो एक ये वैल्यू है इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग और एक ये वैल्यू है, इन दोनों में मैक्सिमम कौन सी है, ये वाली। तो हमने क्या कंसिडर करना है, मैक्सिमम वैल्यू ये वाली। अब यहाँ पे देखें ये 40 टू 50 जो है वो 1 है, और यहाँ पे ये जो है ये 55 है, यहाँ पे 55 है, तो 50 टू 55 A1 का फंक्शन आएगा, 50 टू 55 A1 का ये फंक्शन आ गया यहाँ पे। फिर 55 टू 60 जो है यहाँ तक, ये इस पोर्शन के लिए ये A2 का फंक्शन है, ये वाली वैल्यू। अब हमारे पास 60 टू 70 वो भी A2 का फंक्शन है, ये वाली वैल्यूज। अब बाकी बचा 70 टू 100, तो वो भी A2 की वैल्यू है या A1 की, दोनों की सेम ही है, तो ये हमारे पास 70 टू 100 जीरो आ गया। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो हमारा यूनियन फंक्शन है वो ये वाला है जो कि इसका ग्राफ है।